हेलो गाइज, स्वागत है मानवेंद्र शुक्ला ऑफिशियल में। देखिए, ये तुलसी का पत्ता है जो बहुत सारे रोगों का उपचार होता है। जो हमारे घर के सामने लगा हुआ है, ज़बरदस्त पेड़ लगा हुआ है जो आप देख सकते हैं। तो मैं आज बताने वाला हूँ कि कितने सारे रोगों का उपचार होता है। ये तुलसी के पत्ते से बहुत गुणकारी और बहुत लाभकारी है। तुलसी का पत्ता जो अच्छी तरह से ये कारगर है, बहुत कामयाब होता है, बहुत सारे रोगों का उपचार होता है। देखिए, बहुत ज़बरदस्त पेड़ लगा हुआ है हमारे घर के सामने, जो आप देख सकते हैं खुद। तो मैं बताने वाला हूँ कि कैसे काढ़ा बनता है तुलसी का, जो डेली पीने से रोगों को अच्छी तरह से ठीक कर सकता है। ये तुलसी का पत्ता इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत तगड़ा है। ये तुलसी का पत्ता पेशाब में रुकावट हो, इम्यूनिटी बढ़ाने में कोई दिक्कत हो, सर्दी कितना भी पुराना से पुराना हो, हमेशा के लिए ठीक कर सकता है। तो कैसे बनाए काढ़ा, आइए अब जानते हैं, आपको हम बताते हैं। पहले एक सॉसपैन लीजिए, उसमें 200 ml पानी डालिए। पानी डालने के बाद उसमें तुलसी का पत्ता डालिए। तुलसी का पत्ता डालने के बाद मतलब उबाल आ जाए पानी में, तब डालिए तुलसी का पत्ता, लौंग, गुड़ और अदरक, इतना सारा डाल के जब अच्छी तरह से इतना डालने के बाद उबाल आ जाए अच्छी तरह से, तब हम इसको गैस से हटाएंगे। हटाने के बाद एक ग्लास लेंगे, उसमें चाय छलनी से छान लेंगे, उसके बाद पिएंगे डेली। अच्छी तरह से आपका रोग ये ठीक कर सकता है। एकदम स्वस्थ, एकदम मस्त हो जाएंगे आप लोग। तो थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। अगला वीडियो देखने के लिए लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू सो मच।